to my channel. My name is Prachi Sharma and today's video is a part of a series that is going on for class 11th grade ISC chemistry. So in today's session we'll be working on the topic molality. The sessions before this we have covered molarity already, so please make sure that you check that out and try out the questions. So without wasting any time, let's get started. Alright students, before we go ahead with the numericals, let's quickly take a recap. Ek chota sa recap karte hain, then numericals try karte hain. Okay, so we'll come back on the topic. Pehle point se start karte hain. The first thing is, it is denoted by the small letter M. Second, iska definition kya hai? It is the number of moles of solute dissolved in per kg of solvent. Toh humara formula kya hua? Formula hua M is equals to N number of moles of solute divided by weight of solvent in what unit? In kg. Okay? Number of moles ka humara kya formula tha? It was weight in grams of solute divided by the molecular weight of solute. Okay? Times 1000 upon weight in grams of solvent. 1000 isliye hai kyunki question mein hume grams mein diya hoga aur hume use kg mein convert karna hai for the formula. So isliye 1000 de rakha hai. If your question has the weight in kg directly, get rid of 1000. Okay? I'm sorry. Okay, let's move on to the next one. Now, since we do not have volume anywhere involved in this particular formula, therefore, molality is temperature independent. Wo temperature pe depend nahi karti hai. Next thing, unit of molality. Moles per kg ho sakta hai. M, small m likh sakte ho, molal likh sakte ho. One important thing is, since you do not have volume and wo temperature pe depend nahi karta hai, ek important thing aapko yaad rakhni hai, wo ye hai ki if they ask you molarity better hai ya molality better hai, which one is a better calculation with calculation perspective, with the accuracy of the answer, which of the methods or concepts is better out of the two? So your answer should be molality. अब क्यों ऐसा? इस वजह से क्योंकि मोलालिटी टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है, तो आपकी एक्यूरेसी हमेशा अच्छी रहेगी कंपेयर टू मोलारिटी, क्योंकि आप उसमें फॉर्मूला तो अप्लाई कर रहे हैं, आप कैलकुलेट भी अच्छे से कर रहे हैं, बट वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है. टेम्परेचर में वेरिएशन आएगा, आपकी मोलारिटी में वेरिएशन आएगा, करेक्ट? बट दैट इज नॉट द केस विद मोलालिटी. सो इफ यू आर आस्क्ड अ कंपैरिजन बिटवीन द टू, विच वन इज बेटर, मोलालिटी इज बेटर फॉर कैलकुलेशन. नाउ नेक्स्ट इज, if your weight of solution is given, so weight of solution हमारा क्या होगा? It will be weight of solute plus weight of solvent. आप इसमें से weight of solvent calculate कर सकते हैं, जिसका मतलब होगा weight of solution minus weight of solute. ठीक है? इसे अगर हम formula में apply करें, तो now our new formula would be number of moles of solute times 1000 divided by weight of solution minus weight of solute in grams. Grams इसलिए क्योंकि 1000 आप formula में लगा चुके हो. Now, if a question comes, what do you mean by 0.1 molal? It means that 0.1 moles of solute are dissolved in 1 kg of solvent. Okay? Let's move on to the next one. 0.1 m hai. So, iska matlab m upon 10 hai. Wo kya hota hai? Decimolal hota hai. 0.01 hai. That means m upon 100 hai. That is centimolal. 2m hai, to bimolal. M over 1000 है तो millimolal, and similarly M over 2 है तो semimolal. Now next or the last part that we did for today was कि molality is independent of the matter. That means molality quantity पे depend नहीं करती. Even if you transfer some of the quantity of the solution in a different beaker, molality will stay the same. It is not affected. Okay students, now let's quickly get started with the numericals. You can pause and try out the question on your own and then resume. If you think you need help with the initial couple of questions, you can stick around with me. How do we target the questions now? सबसे पहले आप question को read करके information निकालेंगे कि इसने दे क्या रखा है. Accordingly अपने formula से reference लेंगे और देखेंगे कि आपके पास सारी information है या नहीं. अगर information है then go ahead and calculate it. अगर information नहीं है तो क्या मिसिंग है और उसे कैसे कैलकुलेट करना है. ठीक है? फर्स्ट अप्रोच शुड बी क्वेश्चन को देख के इंफॉर्मेशन निकालनी है क्या चीज है.
So if I look at this particular question, my question says 3 grams of solute with molecular weight 30 grams per mole. So 3 grams of solute, matlab mujhe weight of solute de rakha hai. This is what? Weight of solute. Molecular weight de rakha hai, ye bhi mera solute ka hai. Are dissolved in 250 grams of solvent. Solvent ka weight de rakha hai. ये है आपका ब्रश अप क्वेश्चन. सब कुछ डायरेक्टली दे रखा है, आपको सिर्फ मोलालिटी कैलकुलेट करनी है. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. आप फॉर्मूला क्या यूज करेंगे? हम अपना सेकंड वाला फॉर्मूला यूज करेंगे. सो दैट वाज वेट इन ग्राम्स ऑफ सल्यूट डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट. ये दोनों चीजें किसका? सल्यूट का. टाइम्स 1000 ओवर वेट ऑफ सॉल्वेंट. किस यूनिट में? ग्राम्स में. हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो वेट हमारा कितना है? 3 दे रखा है. मॉलिक्यूलर वेट कितना है हमारा? 30 दे रखा है. टाइम्स 1000 डिवाइडेड बाय 250. काफी सिंपल है स्टूडेंट्स. 10 अपॉन 25 क्या हुआ? 0.4 मोलल. और कैसे लिख सकते हो? 0.4 m. और लिख सकते हो 0.4 मोल्स पर केजी. ओके, नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड. Another important thing is, okay, it's not in this question. Let's move on to the next one. Okay, again, if you think confident enough with the formula, pause and try it out. Now, let me read the question for you. 2.4.2 grams of an aqueous solution of sugar contains 34.2 grams of sugar. Calculate molality of this solution. हमें molality निकालनी है. ये question mark हो गया. 2.4.2 grams of an aqueous solution. तो ये किसका वेट दे रखा है? आपको सोल्यूशन का वेट दे रखा है. तो ये है क्या चीज? ये है आपकी वेट ऑफ सोल्यूशन. सोल्यूशन शुगर कंटेन्स 34.2 grams of sugar. सो ये क्या है आपका? ये है आपका वेट ऑफ सोल्यूट. कैलकुलेट मोलालिटी. Calculate molality of this solution. Okay, so 214.2 grams of an aqueous solution. Okay, so अब इसमें क्या है? आपको weight of solute दे रखा है, weight of solution दे रखा है, तो आप weight of solvent निकाल सकते हैं. So weight of solvent क्या हो जाएगा? दोनों को subtract कर दीजिए. तो अगर आप दोनों को subtract करेंगे, so you have 214.2 minus 34.2. So अगर मैं इसे करूँ subtract, तो आ रहा है 180. ठीक है. सो 180 ग्राम्स आप क्या वेट ऑफ सॉल्वेंट. वेट ऑफ सॉल्वेंट आ गया. नाउ मोलालिटी का फॉर्मूला यूज करिए. मोलालिटी इज इक्वल्स टू, यू हैव वेट ऑफ सॉल्वेंट डायरेक्टली गिवन, सो यू कैन डायरेक्टली यूज वेट ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट टाइम्स 1000 अपॉन वेट ऑफ सॉल्वेंट. अब अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स विल आस्क मी, मैम हमें वेट ऑफ मतलब मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सोल्यूट तो नहीं दे रखा, वो कैसे पता चलेगा कि शुगर कौन सी है? उन्होंने तो सिर्फ शुगर दे रखा है, फॉर्मूला नहीं है. मैं मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट कैसे करूं? सो स्टूडेंट्स ऑलवेज रिमेंबर, व्हेनेवर दे गिव यू जस्ट शुगर रिटन इन द न्यूमेरिकल, यू विल अज्यूम दैट शुगर टू बी फ्रक्टोज. नो, नॉट फ्रक्टोज, सुक्रोज. यू आर गोना अज्यूम दिस शुगर एज सुक्रोज. सो सुक्रोज का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मैंने आपको लास्ट सेशन बताया था कि आपको याद रखना है. व्हाट वाज दैट? दैट वाज 342 मोल्स पर केजी. ओके, सो दैट वाज योर मॉलिक्यूलर वेट. ओके स्टूडेंट्स, लेट्स मूव अहेड टू द सेकंड क्वेश्चन. सो द क्वेश्चन इज ऑन द स्क्रीन. यू कैन पॉज द वीडियो एंड ट्राई इट आउट ऑन योर ओन. नाउ let me help you with the question. 214.2 grams of an aqueous solution. अगर आप सिर्फ ये स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो आपको ये फिगर आउट होना चाहिए कि दिस इज वेट ऑफ सोल्यूशन ऑफ शुगर कंटेन्स 34.2 grams of sugar. ये क्या है? ये है वेट ऑफ सोल्यूट. Now one thing is, जब वेट ऑफ सोल्यूशन दे रखा है, वेट ऑफ सोल्यूट दे रखा है, आप वेट ऑफ सॉल्वेंट निकाल सकते हैं. सो आप वेट ऑफ सॉल्वेंट कैलकुलेट करें.
So this will be 214.2 minus 34.2. ठीक है? Now let's come back to the question. We are looking for molality. What other thing we need for molality? We also need the molecular weight of solute. अब solute क्या है? हमारा sugar है, but formula नहीं दे रखा, molecular weight भी नहीं दे रखा. So students, please always remember, whenever they say just sugar in the numerical, you will always assume that to be sucrose. और मैंने आपको सुक्रोज का मॉलिक्यूलर वेट लास्ट सेशन में बोला था कि आपको कुछ मॉलिक्यूलर वेट्स याद रखने हैं एंड सुक्रोज इज वन ऑफ देम. व्हाट इज द मॉलिक्यूलर वेट फॉर सुक्रोज? इट इज 342. सो 342 यूज करेंगे आप इस क्वेश्चन के लिए. सो लेट्स क्विकली सॉल्व दिस क्वेश्चन फर्दर. मैं आपको फॉर्मूला और लिख देती हूँ. सो दैट विल बी वेट ऑफ सोल्यूट डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सोल्यूट टाइम्स 1000 ओवर वेट ऑफ सॉल्वेंट. ओके, सो लेट्स क्विकली सॉल्व इट. आई हैव द कैलकुलेटर राइट हियर टू डू द कैलकुलेशंस अ बिट फास्ट. सो आई हैव 214.2 माइनस 34, सो दैट शुड बी 180. नाउ इफ आई पुट इन द इंफॉर्मेशन इन दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला, सो वेट ऑफ सोल्यूट कितना है? इट इज 34.2. मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सुक्रोज कितना है? 342 टाइम्स 1000 ओवर वेट ऑफ सॉल्वेंट. वो हमने कितना निकाला? 180. ओके स्टूडेंट, सो लेट्स क्विकली सॉल्व दैट. तो आपका आंसर आना चाहिए 0.55 मोल्स पर केजी और 0.55 एम और 0.55 मोलल. ओके स्टूडेंट्स, ये आपका आंसर आना चाहिए. ओके स्टूडेंट्स, लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 3. सो क्वेश्चन नंबर 3 आपकी स्क्रीन पे है, आप पॉज करके क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं. दिस इज एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. दिस वन एंड द नेक्स्ट वन, बोथ ऑफ देम आर इंपॉर्टेंट. ओके, सो लेट्स रीड द क्वेश्चन एंड फाइंड आउट द इंफॉर्मेशन. द क्वेश्चन सेज एन एक्वस सॉल्यूशन ऑफ HCl इज 38% बाय मास. सो 38% बाय मास हमने क्या पढ़ा है इस बारे में? व्हेनेवर यू हैव एनी परसेंटेज गिवन बाय मास, that particular identity that is given, that compound that is given, that is your solute. तो आपका HCl solute है. 38% by mass से क्या पता चलता है हमें? That is, that means 38 by 100. और 38 क्या हुआ हमारा? Mass of solute. Denominator क्या हुआ? Mass of solution. तो क्या हम mass of solvent निकाल सकते हैं? आप जल्दी से निकाल के यहाँ पे रख सकते हैं. So that will be nothing but 62. तो आपके पास मास ऑफ सॉल्वेंट भी आ गया. अब देखते हैं आपके पास HCl दे रखा है. सो आपके पास मास ऑफ सॉल्यूट है. व्हाट इज द मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट? मतलब मॉलिक्यूलर वेट ऑफ HCl दैट शुड बी 36.5. ओके, नाउ डू यू नीड एनीथिंग एल्स हियर? यू हैव ऑल द इंफॉर्मेशन दैट यू नीड. ओके, सो लेट्स लुक एट द फॉर्मूला. सो m इज इक्वल्स टू n of solute. So n of solute की जगह let me write weight of solute divided by molecular weight of solute times 1000 over weight of solvent. ये था हमारा formula. Let's put the information in the formula. So weight of solute कितना है हमारे पास? 38. Molecular weight कितना है? 36.5 times 1000 divided by weight of solvent, that is 62. Okay, let's quickly solve this question. आपका आंसर आना चाहिए 16.79 molal. Okay students, now let's move ahead. Let me put the point very well. 16.75 molal. Let's move ahead to the last question for today. So this question says, now one important thing I forgot about the last question. Now they have given you the density of the solution, but क्या हमने use करी density? नहीं, हमने use नहीं करी. This was extra information to confuse you. Just because they have given you density does not mean कि आपके question का part हो वो. हो सकता है आप बिना density use करे question solve कर लें. So please be smart enough. आप अपने formula से reference ले लेके चीजों को calculate करें, चीजों को क्वेश्चन से चेकआउट अकॉर्डिंगली करें. ऐसी सब रैंडम चीजें निकालने की जरूरत नहीं है.
ठीक है, बी स्मार्ट इनफ व्हेन यू आर ट्राइंग आउट द क्वेश्चंस. नाउ लेट्स मूव अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस वन इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट. नाउ लेट्स लुक एट दिस. द क्वेश्चन सेज कैलकुलेट द मोलालिटी ऑफ 93% ऑफ H2SO4. आप H2SO4 भी अपनी मॉलिक्यूलर वेट की लिस्ट में ऐड कर सकते हैं. H2SO4 का मॉलिक्यूलर वेट होता है 98 ग्राम्स पर मोल. आप इसको इसे भी याद रखना है तो आप इसे ऐड कर सकते हैं. नाउ लेट्स मूव अहेड विद द सॉल्यूशन फॉर दिस. कैलकुलेट द मोलालिटी ऑफ 93% ऑफ H2SO4. सो H2SO4 क्या हुआ हमारा? H2SO4 हो गया हमारा सॉल्यूट. और H2SO4 के साथ क्या लिखा है? दैट मींस इट इज वेट बाय वॉल्यूम. वेट बाय वॉल्यूम रेशियो दे रखा है हमें. सो दिस मींस दैट 93% व्हिच कैन बी रिटन एज 93/100. ये हमारी इंफॉर्मेशन क्या है? जो 93 है ये हमारा वेट ऑफ सॉल्यूट है, और जो हमारा 100 है ये हमारा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है. ओके, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हमारा ऐसे दे रखा है. नाउ लेट्स लुक एट द इंफॉर्मेशन. सो आपके पास मास आ गया आपके सॉल्यूट का, आपके पास वॉल्यूम आ गया सॉल्यूशन की. नाउ लेट्स पुट इन द फॉर्मूला एंड सी हमें और क्या चाहिए होगा. सो फॉर्मूला लिखते हैं, मोलालिटी इज इक्वल्स टू वेट इन ग्राम्स ओवर मॉलिक्यूलर वेट. किस चीज का? सॉल्यूट का. टाइम्स 1000 ओवर वेट ऑफ सॉल्वेंट. दैट इज करेक्ट. नाउ लेट्स पुट इन द इंफॉर्मेशन जो हमें पता है. तो इसे हम और कैसे लिख सकते हैं? और इन्होंने हमें डेंसिटी दे रखी है, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दे रखी है, और हमारे पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है. तो क्या हम इन दोनों चीजों को यूज करके मास ऑफ सॉल्वेंट, मास ऑफ सॉल्यूशन निकाल सकते हैं? और अगर मास ऑफ सॉल्यूशन आ जाएगा तो आपका आंसर तो वैसे ही आ जाएगा. सो लेट्स सॉल्व इट. द फर्स्ट थिंग वी कैन डू इज दैट डी ऑफ सॉल्यूशन, दैट इज डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन, इज गिवन टू यू एज 1.84. ठीक है, डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? डेंसिटी इज इक्वल्स टू मास ओवर वॉल्यूम. और ये हम सब चीजें किसके लिए कर रहे हैं? सॉल्यूशन के लिए कर रहे हैं, प्लीज ये याद रखिएगा. सो इसलिए डेंसिटी दे रखी है 1.84, मास हमें पता नहीं है, डिवाइडेड बाय वॉल्यूम, और वॉल्यूम हमें कितनी दे रखी है? 100. सो आपका मास कितना हो गया? 184 ग्राम्स आपका मास हो गया. ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम इसे वापस से अपने क्वेश्चन में लिखे हैं. तो अब आपके पास मास ऑफ सॉल्यूशन आ गया है. मास ऑफ सॉल्यूट आपको पता है, यहां पे निकाला था हमने. लेट मी मार्क दिस मास, नॉट दिस वन. मास ऑफ सॉल्यूट आ गया, मास ऑफ सॉल्यूशन आ गया, तो मास ऑफ सॉल्वेंट निकल सकता है. मास ऑफ सॉल्वेंट क्या रहेगा? 184 माइनस 93. ठीक है स्टूडेंट्स, सो दिस विल, नाउ लेट्स पुट दिस इंफॉर्मेशन इन द क्वेश्चन. इसे सॉल्व करने के लिए डायरेक्टली भी लिख सकते हैं. सो क्वेश्चन में डालते हैं. क्वेश्चन विल बी वेट इन ग्राम्स ओवर मॉलिक्यूलर वेट टाइम्स 1000 ओवर वेट ऑफ सॉल्यूशन माइनस वेट ऑफ सॉल्यूट. अब आप इसमें सारी इंफॉर्मेशन रख सकते हैं. वेट इन ग्राम्स, वेट इन ग्राम्स हमारा था 93, मॉलिक्यूलर वेट मैंने आपको यहां पे बताया दैट इज 98, टाइम्स 1000 डिवाइडेड बाय 184 माइनस 93. सो लेट मी क्विकली सॉल्व दैट विद द हेल्प ऑफ अ कैलकुलेटर. योर आंसर शुड बी 10.42 मोलल. ओके स्टूडेंट्स, दिस इज योर आंसर. ऑल राइट स्टूडेंट्स, सो दिस इज इट फॉर टुडे सेशन. आई होप वट एवर वी हैव डिस्कस्ड टुडे, ऑल ऑफ दैट मेड सेंस टू यू एंड यू वर एबल टू सॉल्व द क्वेश्चंस. फॉर होमवर्क मेक श्योर दैट यू कीप ट्राइंग आउट मोर क्वेश्चंस. एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स एंड क्वेरीज प्लीज लेट मी नो इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो. एंड ऑफ कोर्स प्लीज शेयर द चैनल विद योर फ्रेंड्स and help us grow further. Thank you so much, and we will catch up in the next session.